It's been almost 9 months since my admission into this prestigious medical college, that is Silchar Medical College and Hospital. Till now, MBBS first year in SMCH was fun and memorable. The dream to be a doctor has already begun and it's about to complete 1 year of this journey. But I still remember the day when I took admission in this institution. Hello everyone, myself Yamin Ahmed, an MBBS first year student from Silchar Medical College and Hospital. So this is a new series of stories where I'll be sharing some incidents of my life and I hope you all will enjoy. So NEET 2023 counseling is almost over for All India Quota and also for the state quota. Kal result aa jayega, that is 4th of August mein Assam ka state quota mein result aa jayega. And many future doctors are about to join the dream medical college. 2nd August से All India Quota का जो admission है वो शुरू हो चुका है और फिर State Quota का admission 8th of August से पहले हो जाएगा. So आज की इस वीडियो में मैं अपना जो admission day है उसके बारे में बात करूँगा. Now why I feel it's necessary to share these stories with you, because on this day I have learned that the journey of MBBS is not going to be an easy ride. Now let's get back to story. So NEET 2023 का एडमिशन डेट ऑन असम वाज सेकंड थर्ड एंड फोर्थ नवंबर. सो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स टुक एडमिशन ऑन सेकंड नवंबर, दैट इज ऑन द फर्स्ट डे. लेकिन मैंने 2 तारीख को एडमिशन नहीं लिया था. मैंने 3 तारीख को कॉलेज गया और मेरे साथ थे मेरे भाई थे, तो उनके साथ मैं कॉलेज 3 तारीख को पहुँचा था. एंड एक्चुअली इट्स द फर्स्ट टाइम आई हैव सीन सिलचर मेडिकल कॉलेज, although it's nearby my hometown. तो जब मैंने SMCH का गेट देखा था, I got goosebumps and I realized that my life's next 5 to 6 years will be on this college. तो फिर मैं अंदर गया और मैंने मेरा एक फ्रेंड को कॉल लगाया था एडमिशन कहाँ पर हो रहा था ये जानने के लिए. तो फिर एडमिशन LTC, that is Lecture Theatre Complex में हो रहा था. तो फिर मैं अंदर गया जाने के बाद, लेकिन उस समय टाइम ऑलमोस्ट 2 बज चुके थे. तो सबसे पहले मुझे कुछ फॉर्म्स दिए गए थे जिसको मुझे फिल करना था. तो मैं उन सारे फॉर्म्स लेकर एक्स क्लासरूम के अंदर गया जहाँ पर मेडिकल फिटनेस का टेस्ट चल रहा था. तो सेकेंड डे में उतना ज़्यादा स्टूडेंट्स नहीं थे, तो सिर्फ मैं और कुछ लिमिटेड स्टूडेंट्स थे जो लोग सेकेंड दिन में एडमिशन लिया था. फिर मेडिकल फिटनेस का टेस्ट हुआ. सबसे पहले तो ENT का टेस्ट हुआ था, फिर मेडिसिन का टेस्ट हुआ. लेकिन मोस्ट इम्पॉर्टेंटली जब मेरा आईज का टेस्ट हुआ था, तो उसमें मुझे एक इंटर्न दीदी ने इशिहारा प्लेट्स देकर कहा कि इसमें कुछ नंबर्स है उसको आइडेंटिफाई करने के लिए. बट अनफॉर्चुनेटली आई कुड नॉट से, एंड देयर वॉज वन प्रोफेसर ऑफ ऑप्टा, शी ऑल्सो अगेन टुक माई टेस्ट ऑफ इशिहारा चार्ट्स of numbers and found that I am red green color blind, that is almost 40%, utna zyada nahi hai. And she advised me for checkups. So isi tarah mera medical fitness almost complete ho gaya tha. Fir main gaya ek aur classroom mein jahan par mujhe bahut sare forms diye gaye the un sabhi forms ko fill karne ke liye. Lekin us samay time almost 2 to 3 baj chuke the, matlab almost 3 baj chuke the. And the professors that were present on that admission day, that is on 3rd November, they got angry at me because I was so much late, and they were eagerly waiting for students to come and quickly take the admissions and because they have to go. So I was quickly filling my form, lekin form to bahut sare the, to isliye mujhe time lag raha tha in sare forms ko fill up karne ke liye. To udhar ek professor aaye the, most probably community medicine ka. तो सर ने बोला कि ऐसे बनोगे डॉक्टर, MBBS ऐसे करोगे. और फिर बोला कि एक तो तुम्हें टाइम का वैल्यू नहीं पता, लेट आए हो, फिर इधर टाइम लगा रहे हो, फॉर्म जल्दी फिल नहीं कर रहे हो. मतलब सर ने बहुत सारे, मतलब मुझे बहुत डांटा कि क्योंकि सर को जाना था, इसलिए मैं लेट हूँ. फिर लेट होने की बात भी मैं फॉर्म्स को धीरे धीरे फिल कर रहा था. और एक और चीज़ मैं भूल गया, सिर्फ इधर नहीं है, जब मेरा मेडिकल फिटनेस का टेस्ट हो रहा था उस समय सीनियर्स थे तो जो मेरा टेस्ट कर रहा था, तो उन्होंने बोला कि तुम्हारा घर कहाँ पर है. मैंने बोला कि मेरा घर पास के डिस्ट्रिक्ट में ही है, मतलब ऑलमोस्ट 2 आवर्स लगते हैं मेरा घर से इधर आने के लिए. तो दादा ने बोला कि
तुम इतना लेट क्यों हो? तो मैंने बोला कि तो थोड़ा घर से निकलने में लेट हो गया। तो फिर उन्होंने बोला कि मतलब ऐसे MBBS करोगे और अगर तुम्हें टाइम का वैल्यू नहीं पता तो MBBS में सर्वाइव करना बहुत मुश्किल होगा। तो उन्होंने मुझे थोड़ा एडवाइस दिया है इन द वे ऑफ स्कोल्डिंग। तो उस दिन मतलब मेरा दिन बहुत ख़राब गया था। पहले तो मतलब उससे मेडिकल फिटनेस में भी थोड़ा मतलब गाली दिया, और फिर जब एडमिशन के टाइम पर जब फॉर्म्स फिलअप कर रहे थे उस समय भी मुझे प्रोफेसर ने आके डांट दिया। लेकिन वहाँ पर एक और प्रोफेसर थे, मोस्ट प्रोबेबली सर्जरी का होंगे। तो सर आए मेरे पास और सर ने बोला कि तुम फॉर्म्स फिलअप करो और मुझे सारे फ़ोटोज़ दे दो, क्योंकि ऑलमोस्ट 8 to 10 फ़ोटोज़ हो चिपकाना होता है। तो मैंने सर को सारे फ़ोटोज़ दे दिए थे, सर ने खुद अपने हाथ से सारे फ़ोटोज़ चिपका दिए थे और मैंने फॉर्म्स को जल्दी जल्दी फ़िलअप कर लिया था। तो जैसे तैसे मैंने सारे फॉर्म्स को फिलअप किया है और फिर फ़ोटोज़ तो सर ने चिपका दिया था और सिग्नेचर, मतलब बहुत सारे सिग्नेचर्स मारना होता है, सारे सिग्नेचर्स को देकर और फाइनली मैं गया फॉर्म्स को सबमिट करने के लिए। फिर आया डॉक्यूमेंट्स सबमिट करना। तो जब मैं गया था डॉक्यूमेंट सबमिट करने के लिए तो उस समय सर ने बोला कि सारे डॉक्यूमेंट्स मुझे सबमिट करना है, बहुत ओरिजिनल एंड जेरोक्स डॉक्यूमेंट्स। लेकिन वहाँ पर भी मैंने गलती किया है, मैंने 2 ऐसे डॉक्यूमेंट्स थे जिनका मैंने जेरोक्स कॉपी नहीं लाया था। तो फिर उस समय भी सर को तो गुस्सा आया होगा। फिर मैंने मेरे भैया को दिया है कि जेरोक्स कॉपी लेके आ जाओ, मैं इधर बैठे रहूँगा। तो मेरा भैया गया है, जेरोक्स 2 जेरोक्स कॉपी लेके आया है और फिर मैंने काउंसलिंग फीस दिया है, 1000 काउंसलिंग फीस कैश देना है और फिर ऑलमोस्ट 19,000 मुझे एडमिशन फीस देना है। तो ये सब देखकर एडमिशन मेरा ऑलमोस्ट हो गया था। लेकिन वो दिन मुझे हमेशा याद रहेगा, क्योंकि एक तो मैं लेट था, फर्स्ट डे में एडमिशन नहीं लिया था, सेकेंड डे में लिया था और फिर मुझे 2 जगह 3 जगह ऐसे थे मुझे मेरा गलती की वजह से मुझे डांट पड़ा था। तो फाइनली एडमिशन तो हो गया था। फिर एडमिशन होने के बाद मैं और मेरा एक फ्रेंड्स के साथ मैं गया था और हॉस्टल देखा था, यूजी हॉस्टल, और यूजी हॉस्टल देखने के बाद मैं घर चला गया था। दैट्स द एंड ऑफ द स्टोरी। आई हैव लर्न दैट मेडिकल प्रोफेशन में हमें हमेशा टाइम को रेस्पेक्ट देना है, बिकॉज इफ वी अंडरस्टैंड द वैल्यू ऑफ टाइम देन वी वुड कॉन्स्टेंटली मूव टूवर्ड्स प्रोग्रेशन ऑफ आवर लाइफ। And finally, to all the juniors who are going to take admission within 2 to 3 days, be it in SLJ Medical College or any of the medical college of Assam or India, just remember one thing, that MBBS journey is not going to be an easy. It will have so much difficult phases and you have to face it without any excuse. Still, you will love it and the rare fruitful moments you will face, that one will be memorable one. Simply, from now onwards, your medical life and your future life is going to be a roller coaster one. So, thank you everyone. That's it for today. Milte hain next stories ke sath.